भाई जितना ऊंचा पुल है ना, और इस पुल पे हमारी लेबर काम कर रही है। ऊपर ऊंची वाला देखो, आधी हमारी लेबर वो आ रही है। भाई कितना ऊंचा है यार, देख लो। नीचे भी देखो, जैसे आधी लेबर जी बैठी हुई है हमारी। भाई बहुत ऊंचा यार, ऊपर से नीचे गिरेगा तो क्या होगा यार।